गेमिंग पीसी बिल्ड किया बहुत ही प्यारा 1,10,000 रुपए के अंदर i7 12 जनरेशन का प्रोसेसर आने वाला है। मदरबोर्ड बहुत ही हाई एंड MSI की तरफ से Z890 मदरबोर्ड आने वाला है। बहुत ही प्यारा इसमें 4 रैम स्लॉट मिल जाएंगे। 192 GB तक आप इसमें रैम इंस्टॉल कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें 1 TB का SSD यूज किया है XPG की तरफ से, आप देख सकते हो। Gen 4 की और 32 GB कस्टमर को रैम दी है। ये सारी चीजें रखी हुई है यहाँ पर। साथ में कैबिनेट की बात करूँ तो भाई MSI की तरफ से 320 एयर फ्लो की तरफ से आएगा। बहुत ही हाई एंड है ये, आपको मतलब बिल्ड मिलता है, आपको 4090 तक इंस्टॉल कर सकते हो इसमें। कितना भी 3-4-5 साल अगर अपग्रेड करना है तो वो सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। साथ में ग्राफिक्स कार्ड की अगर बात करूं तो भाई ये गैलेक्सी की तरफ से 4060 आता है। डुअल फैन आपको मिलेगा 8 GB की तरफ से मिलने वाला। और पावर सप्लाई एंड्रॉइड का यूज किया है 80+ गोल्ड की तरफ से आने वाला। देखिए लिक्विड कूलर की अगर बात करूं तो एंड स्पोर्ट्स का लिक्विड कूलर है। 360 mm का लिक्विड कूलर लगाया हुआ है। टोटल बिल्ड रेडी हुआ है 1,10,000 रुपए के अंदर। कस्टमर हमारा बैंगलोर का है। अगर आप आउट ऑफ बैंगलोर देख रहे हो, ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी फ्री अवेलेबल है। इजिली आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। COD भी जल्द से जल्द अवेलेबल हो जाएगा हमारी वेबसाइट पे।